हाय फ्रेंड्स, सुजीत राजेश चैनल में आप सबका स्वागत है। जैसा आपको थंबनेल से पता चला, आज हमारे फेसबुक में एक प्रॉब्लम आ रहा है। फेसबुक में आप किसी के भी स्टोरी को देखते हो तो स्टोरी में साउंड आना बंद हो चुका है। अब किसी के भी स्टोरी देख रहे होंगे, जैसा मैं फेसबुक ओपन करता हूँ, मैंने फेसबुक ओपन के कुछ इस तरह का ऑप्शन आएगा। आप किसी के भी स्टोरी देखोगे तो स्टोरी में केवल फोटो दिख रहा होगा, वीडियो दिख रहा होगा, लेकिन इसमें साउंड ही नहीं आ रहा होगा। अब साउंड का ये प्रॉब्लम आ रहा है, तो साउंड का प्रॉब्लम को हम फिक्स कैसे करना है, इसका आज मैं पूरा तरीका बताऊंगा। तो पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा, क्योंकि इस तरह का वीडियो मैं हमेशा लाता रहता हूँ। आइए अपना वीडियो शुरू करते हैं। इसका पूरा प्रोसेस बताएं। इसके लिए क्या करना पड़ेगा? इसके लिए सबसे पहले आपके फोन की सेटिंग को ऑन करना होगा। जैसे मैंने फोन की सेटिंग को ऑन किया, फोन की सेटिंग ऑन करेंगे, कुछ इस तरह का ऑप्शन आ चुका हो जो सभी का सेम आता है। इसको तो आपको क्या करना है, नीचे आना है। नीचे एक ऑप्शन आपको मिल जाता है अबाउट फोन का। देखो अबाउट फोन होगा या अबाउट डिवाइस होगा। आपको सबसे पहले चेक करना है आपका फोन अपडेट तो नहीं मांग रहा है। अगर अपडेट मांग रहा है तो यहाँ से अपडेट कीजिएगा, क्योंकि अपडेट में प्रॉब्लम होता है, तो ही प्रॉब्लम ऐसा आता है। तो सबसे पहले इसे अपडेट कर लीजिएगा। अगर अपडेट मांग रहा है तो अपडेट करने के बाद क्या है, यहाँ से बैक आ जाना है, पूरा बैक आ जाना है। बैक आने के बाद क्या करना है, आपको प्ले स्टोर पे ओपन करना है। प्ले स्टोर जैसे मैंने ओपन किया, प्ले स्टोर ओपन करके कुछ इस तरह का ऑप्शन आ चुका होगा। इसको सर्च पे आना है। सर्च पे आएंगे, क्लिक करेंगे यहाँ पे फेसबुक। जैसा मैंने फेसबुक क्लिक किया और सर्च किया, सबसे पहले यहाँ चेक करना अपडेट है या नहीं है, क्योंकि अपडेट नहीं होगा तो वर्क नहीं करेगा। इसलिए जैसा कि अपडेट मांग रहा है, ये अपडेट आपका भी नहीं होगा। अपडेट क्योंकि न्यू अपडेट आता रहता है, 10 दिन में फेसबुक न्यू अपडेट एक दे देता है। तो 10 दिन में अगर न्यू अपडेट आएगा तो अगर अपडेट नहीं करोगे तो ये काम नहीं करेगा, प्रॉपर वर्क नहीं करेगा। तो सबसे पहले यहाँ फेसबुक को अपडेट आपको कर लेना है। अपडेट करने के बाद देख सकते हो ये अपडेट हो जाता है। इसके बाद क्या करते हैं, ओपन करके आपको दिखाते हैं कि ये ऑप्शन ठीक होगा कि नहीं हुआ, क्या कैसे होगा। जैसे यहाँ पे फेसबुक अपडेट होने के लिए छोड़ देते हैं। इसके बाद क्या करना है, अपने फोन की सेटिंग को ऑन करना है। जैसे मैंने फोन की सेटिंग ऑन किया, ऑन करेंगे, कुछ इस तरह का ऑप्शन आ चुका है जो सभी का सेम आता है। आपका कोई भी फोन होगा सभी का सेटिंग सेम आएगा। तो इसके बाद नीचे आना है। नीचे आने एक ऑप्शन मिल जाएगा एप्स का। हो सकता है आप में ऐप लिस्ट का ऑप्शन मिला है या ऐप मैनेजमेंट का ऑप्शन मिला है, तो आपको चेक करना है कौन सा ऑप्शन आपको मिला है। जैसे यहाँ एप्स का दिखा रहा है, एप्स पे क्लिक करना है। इस पर मैंने क्लिक किया, क्लिक करें, कुछ इस तरह का ऑप्शन आ चुका होगा। यहाँ पर देख सकते हो सबसे ऊपर लिखा है ऐप मैनेजमेंट, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करें, कुछ इस तरह का ऑप्शन आ चुका होगा। यहाँ पर जितनी एप्लीकेशन यूज करते हो सभी एप्लीकेशन आ जाएंगे। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर फेसबुक को सर्च कर लेना है। देखिए यहाँ सर्च का भी ऑप्शन है, यहाँ पे खोल सकते हो। तो जैसा मैं यहाँ सर्चिंग कर लेता हूँ, फेसबुक मैंने सर्च कर लिया। सर्च करेंगे, कुछ इस तरह का ऑप्शन आ चुका होगा। इस वक्त क्या करना, नीचे आना है। नीचे का स्टोरेज के ऑप्शन पे क्लिक करना है, या क्लियर कैचे होगा। जैसे यहाँ पर फेसबुक पे आया, मैंने स्टोरेज पे क्लिक किया, स्टोरेज पे क्लिक किया, क्लियर कैचे है, क्लियर डाटा। क्लियर कैचे कीजिएगा, क्लियर डाटा कर दिएगा। आपका आईडी पासवर्ड याद है, क्लियर डाटा कीजिएगा, वरना मत कीजिएगा, क्योंकि फिर आईडी पासवर्ड आपको मांगेगा। जैसे यहाँ से बाइक आ जाते हैं, यहाँ बाइक आएंगे। इसके बाद यहाँ फोर्स स्टॉप है, फोर्स स्टॉप यहाँ से कर दीजिएगा। इतना काम कीजिएगा। यहाँ परमिशन पे क्लिक कीजिएगा। परमिशन पे क्लिक किया, कुछ इस तरह का ऑप्शन आ चुका होगा। यहाँ पे अलाउ में कैमरा को अलाउ दीजिएगा, माइक्रोफोन दीजिएगा, फोटो एंड वीडियोज दीजिएगा। जैसे कि मैं फोटो एंड वीडियो क्लिक किया, ऑलवेज अलाउ ऑल है, इस पर क्लिक करना। डो नॉट अलाउ में होगा, जो ऑलवेज में कर देना है। यहाँ पे क्लिक करना है, 3 सेटिंग कर लीजिएगा। यहाँ से पूरा बैक आ जाएगा। पूरा बैक आ जाएंगे। मोबाइल को 2 मिनट के लिए स्विच ऑफ कर दीजिएगा। मोबाइल को 2 मिनट स्विच ऑफ कीजिएगा, स्विच ऑफ करके ऑन कीजिएगा। इसके बाद 100% ये वर्क करना शुरू हो चुका है। अब किसी के भी इंस्टाग्राम स्टोरी देखेंगे, वो खुलना शुरू हो चुका होगा। देखिए आवाज भी आना शुरू हो चुका है, आवाज भी आना शुरू हो चुका होगा। इसके बाद भी ये प्रॉब्लम होता है, आपका प्रॉब्लम ठीक नहीं होता है, तब आपको क्या करना है, इसके बाद क्या करना है, फेसबुक पे क्लिक करना है। इस पे 3 डॉट्स पे क्लिक करना है। इसके बाद नीचे आना है। नीचे आएंगे, एक ऑप्शन मिल जाएगा हेल्प एंड सपोर्ट का, इस पे क्लिक करना है। ये रिपोर्ट प्रॉब्लम आ रहा है, इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करें, कुछ इस तरह का ऑप्शन आ चुका होगा। इसके रिपोर्ट प्रॉब्लम पे क्लिक करना है। इसके बाद देख सकते हो कुछ देर का ये लोडिंग लेता है, लोडिंग लेने देते हैं। लोडिंग लेने पे एक नया इंटरफेस ओपन हो चुका होगा, एक नया पेज खुल जाएगा। नया पेज में क्या सेटिंग है वो करना है, ये आपको बताता हूँ। ये आपका 100% वर्क कर जाएगा। बाकी अगर वो सेटिंग पहले वाला सबका लिए वर्क नहीं करता, कुछ में वर्क नहीं करता है, तो कुछ ये सेटिंग आपको करना पड़ेगा। जैसे इस टाइप का खुल चुका है। इसके बाद डो नॉट इंक्लूड पे क्लिक करना है। इसके बाद नीचे आना है। नीचे एक स्टोरी का ऑप्शन आएगा। जैसे यहाँ स्टोरी का ऑप्शन आ चुका है, इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ लिखना है डियर फेसबुक इन माय अकाउंट नोट माय अकाउंट स्टोरी वॉइस नोट
वर्किंग, इतना लिखना, इसे सेंड कर देना। इसे सेंड कर दीजिएगा, ये 100% आपको 1 से 2 घंटा में ठीक करके दे देगा। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। पसंद प्लीज लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। अभी भी कोई प्रॉब्लम आ रहा है मुझे कमेंट्स में पूछ सकते हैं, या इंस्टाग्राम पे अगर डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी वहां मुझे फॉलो करके वहां भी मैसेज कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।